मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव पत्रकार वार्ता कर रहे थे, लेकिन विधानसभा के अंदर से एक आवाज आई और सीएम अचानक रुक गए। तो आखिर ऐसा क्या हुआ जो सीएम रुक गए? देखिए इस खबर में। आज से विधानसभा सत्र चालू हो रहा है। मुझे इस बात की प्रसन्नता, जनहितैषी कामों को करते करते 1 वर्ष की सफलता के बाद हमारा एक तरह से दूसरे वर्ष के प्रारंभ में विधानसभा सत्र है। एक अच्छी बात है कि हमने जन कल्याणकारी पखवाड़ा जो मना रहा है, जिसकी सौगात लगातार मिल रही है। मुझे इस बात का अब आपके सागर शहर में शादी, बर्थडे पार्टी, प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए सर्व सुविधा युक्त स्थान MS गार्डन, जहां मिलेगा AC और नॉन AC रूम के साथ साथ पार्किंग की शानदार व्यवस्था, वाटर प्रूफ कैंपस, संपूर्ण गार्डन में CCTV कैमरों की निगरानी, वो भी आपके बजट में। पता MS गार्डन, तिलकगंज, सागर। मोबाइल नंबर 9826273212, 9827528894।